लेकिन एक मामा नमस्ते। नमस्ते। सलाई कौन सा तरीका है आने का? ऑटो से नहीं आ सकते थे? अरे उस साले साहब का है ना, ये ऑटो किराया थोड़ा ज्यादा लग रहा था, इसलिए डायरेक्ट लैंडिंग करना पड़ा। अच्छा ठीक है, जब आ ही गए तो चलो बैठो। अरे भांजे ऊपर कहाँ बैठ गए यार, नीचे बैठना है चारपाई के। अबे साले आप लोग बैठिए, हम पानी लेकर आते हैं। कौन है ये लोग? साले तू अरे जीजा वहाँ ऊपर कहाँ पहुँच गए? अबे भांजे नीचे लेकर आ उनको।